Good morning, viewers, and very warm welcome to the sixth episode of Meet the Media Veteran series. Today in the episode, we have a very dynamic journalist of Indian subcontinent. He is known for a fearless journalism and objective reporting. He is someone who is keeping the flag of Fort State high. May I have honor to welcome the very talented journalist and news anchor, Ms. Sakshi Joshi, to the show. Hi, and thank you so much for this lovely introduction. I actually thought you were talking about someone else. Thank you so much, Sakshi, for joining us today. So before I formally invite Ms. Sakshi Joshi to deliver the talk, let me give a brief introduction of Sakshi to the viewers. Sakshi Joshi is an Indian TV journalist for past 15 years, who is currently working as a primetime anchor and associate editor with Bag Films Private Limited News 24. She anchors much-watched and a popular debate show, Sabse Bada Sawal and Panch Ki Panchayat, where she is often praised for her hard-hitting questions. Sakshi started her career in 2005 at a very young age of 19 years from a regional news channel, Total TV. In 2008, she joined the national news channel, India TV, covering major political events of the country and interviewing almost all Hindi cinema celebrities. She made a mark in reporting and very soon selected to BBC World Service as a producer. In 2010, she moved to IBN 7 News Network, Network 18, now called News 18 India, as a primetime anchor. She joined News 24 in 2016 as an anchor come special correspondent. She has been a prominent face on News 24 and their entertainment channel E24. She has been the primary choice for big celebrities interview. So far, Sakshi has interviewed all the Khans, Ajay Devgan, Akshay Kumar, Varun Dhawan, Tapsee Pannu, Priyanka Chopra, Kareena Kapoor, Katrina Kaif, Jacqueline, Bhumi, Richa Chaddha, and many more. And it's a long list. And she's daughter of a very veteran journalist, Umesh Joshi, and wife of journalist turned National Award filmmaker, Mr. Vinod Kapi. May I now invite Ms. Sakshi Joshi to kindly deliver the talk. Yeah, so you want me to start from my journey, right? That how I entered this field. As you've mentioned that I was just like 19. So that means that I was in second year of my college. I was pursuing a bachelor in science. And, you know, when we have our summer vacations, so most of us, what do? We generally sit at home or we just, you know, chill out with friends. We go out and we just don't think about what we are going to do in these 2 months. So what I really wanted to do was that, you know, I just didn't want to sit at home. And I just got an offer that why don't you just, you know, join us in Total TV as an intern. Just come and work for these 2 months. And why not just, you know, learn something? I was like, okay, because I had no issues of money or something. I didn't want to earn money. I just wanted to, you know, something good and constructive. So I started going there. Now, people will ask me that, how did you, you know, be able to face the camera? So the thing is that facing camera was never an issue for me, thanks to my dad, because since my childhood, he has always put all the three, you know, siblings into Doordarshan, NCRT shows, anchoring and everything. So I've been doing that since my childhood while I was in school. So there was a show that was called CIET, Ka Tarang, on Doordarshan. So I used to anchor that and also do a lot of, you know, telefilms on that. So I had that acting kind of a thing also, that theater thing I had in me, and also facing the camera was okay, you know, not an issue for me. I was earning as a child. So I joined there and I immediately started doing anchoring also. I never had issues with memorizing things. I always, you know, if you give me a script, I can very well memorize it, even till date. I will just, you know, just do it in like 2 minutes. So I used to do all that. I used to do a new show and everything. But, you know, as my college started, now that was a point, you know, Rizwan, jab mujhe ekdam laga ki ab ye jo samay aa gaya hai ki ab mujhe college jana hai, will I be able to cope up? Ki college bhi jana hai mujhe aur mujhe ye bhi karna hai. Will the channel actually, you know, agree to it? Ki bhai aap is tarah se karo. But yes, hamare us waqt editor jo the, wo Vinod Mehta, unhone bola ki tum ek shift aisi le sakte ho agar tum manage kar sakte ho. I said, yes, I can. Because मैं थोड़ा पढ़ाई में भी ठीक ही थी, अपने आप से कर लेती थी सारी चीजें, तो मैंने वो सब चीजें करनी शुरू कर दी. तो what I did was कि मैं सुबह कॉलेज जाती थी और 2 बजे तक, और मतलब 2 बजे से लेकर रात 10 बजे तक की शिफ्ट मैंने अपने ऑफिस में ले ली.
So the entire day I was either studying or I was working. इस तरह से आई स्टार्टेड मैनेजिंग इट और मुझे 3 महीने बाद उन्होंने परमानेंट कर दिया बिकॉज ऑफ माई स्किल्स व्हाटएवर एंड देन फिर उसके बाद उन्होंने मुझे परमानेंट करने के बाद फर्स्ट सैलरी मेरी 5,000 रुपीज मुझे मिली देन आई डिड मतलब फिर मुझे एकदम इंटरेस्ट आ गया जर्नलिज्म में ही फिर मैंने सोचा कि अब मैं इसी को परस्यू करती हूँ नॉट इन टू यू नो साइंस स्ट्रीम बट इन टू जर्नलिज्म तो मैंने उसी के रिगार्डिंग जो मुझे पढ़ाई करनी चाहिए थी वो सब चीजें कर ली साइड बाय साइड वाइल वर्किंग सो आई डिड एवरीथिंग वाइल वर्किंग एंड आई हैव बीन वर्किंग सिंस द एज ऑफ 19 एंड नाउ बिकॉज यू हैव टोल्ड देम दैट आई वाज 19 एट द एज ऑफ यू नो इन द ईयर 2005 आई एम श्योर मोस्ट ऑफ देम नो माय एज नाउ तो वो टोटल टीवी में था उसके बाद आई वर्क देयर फॉर 3 इयर्स फिर उसके बाद देन आई थॉट कि अब नाउ आई शुड मूव ऑन थोड़ा और बेटर जगह पे जाना चाहिए तो 3 साल के बाद फिर देन आई अप्लाइड इन इंडिया टीवी इंडिया टीवी में मेरा सिलेक्शन हो गया इंडिया टीवी मैंने ज्वाइन कर लिया एज एन एंकर एंड कॉरेस्पॉन्डेंट तो मैं रिपोर्टिंग करती थी एंड आई टेल यू समथिंग रिजवान मैं हमेशा से ना आई बीन इन टू रिपोर्टिंग मोर मतलब मैं अपने आप को खुद मुझे अच्छा लगता है बोला कि अगर मैं सेकेंडरी टर्म्स में एंकर हूँ और प्राइमरी टर्म्स में मैं अपने आप को रिपोर्टर बुलाऊँ I always like being a reporter first because reporter मुझे लगता है कि मैं anchor बन ही इसीलिए पाई हूँ क्योंकि मैं एक reporter हूँ लोगों को क्या लगता है कि ज्यादातर लोगों को कि हम लोग anchor बनना चाहते हैं anchor बनना चाहते हैं आप anchor बनते नहीं हैं आपको anchor अपने आप खुद को बनाना पड़ता है और वो बनाने के लिए यू नीड अ लॉट ऑफ टाइम एंड एक्सपीरियंस और जब तक आपके पास फील्ड का एक्सपीरियंस नहीं होगा तब तक आप एक अच्छे एंकर नहीं बन पाएंगे क्योंकि बहुत सी चीजें ऐसी होती है जो आप स्टूडियो में रहकर इतना फिर बेवकूफी कर जाते हैं सवाल पूछने में वे यू डोंट रियलाइज दैट इफ यू वर ऑन फील्ड यू कैनॉट आस्क दिस क्वेश्चन और यू कैनॉट आंसर दिस क्वेश्चन राइट नाउ एट दिस मोमेंट तो ये सारी जो चीजें हैं ना जब तक आप रिपोर्टिंग नहीं करेंगे आपको समझ में नहीं आएगा तो इसीलिए आई ऑलवेज लाइक बींग अ रिपोर्टर And my father used to always tell me, बेटा आप एंकर ना एंकर की एक लाइफ होती है टिल द टाइम यू आर गुड लुकिंग टिल द टाइम यू हैव योर फेस यू डोंट हैव रिंकल्स ऑन योर फेस यू आर स्लिम एंड ट्रिम यू नो तब तक आप एंकर रहेंगे पर रिपोर्टर की कोई लाइफ नहीं होती आप बूढ़े हो जाइए आप कैसे दिखने लग जाइए रिपोर्टर अपनी रिपोर्ट से पहचाना जाता है इसलिए ऑलवेज ट्राई एंड बिकम अ रिपोर्टर एंड ऑलवेज चूज दिस प्रोफेशन एज अ रिपोर्टर नॉट एज एन एंकर एंकरिंग आप कर रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है साइड बाय साइड सो यही मैंने हमेशा से किया और मेरे जितने भी आप डेजिग्नेशंस देखेंगे राइट फ्रॉम टोटल टीवी टू न्यूज 24 नाउ मेरा हमेशा रिपोर्टिंग बैकग्राउंड उसमें हमेशा मेरे डेजिग्नेशंस में रहा है तो जैसे मैं एंकर और कॉरेस्पॉन्डेंट थी इंडिया टीवी में बिकॉज दैट यूज टू बी माय थिंग आई ऑलवेज वांटेड टू गेट इनटू इट फिर मैंने IBN 7 ज्वाइन किया वहां भी मैं एंकर और सीनियर कॉरेस्पॉन्डेंट थी उसके बाद ये उससे पहले मैंने BBC ज्वाइन किया तो BBC में मैं प्रोड्यूसर थी तो प्रोड्यूसर का काम ये था कि मुझे डेस्क पर भी काम करना है मुझे प्रेजेंटर भी रहना है मुझे न्यूज भी पढ़ना है और मुझे रिपोर्टिंग भी करना है सो आई यू नो गॉट टू डू एवरीथिंग देयर I've learned a lot in all these organizations. और BBC का जो मैंने पढ़ा है जो सीखा है ना वो मुझे लगता है वो अंदर मेरे बिल्कुल घुस गया BBC की पढ़ाई हुई चीज मैं बिल्कुल नहीं भूल पाती हूँ और जो जर्नलिज्म उन्होंने पढ़ाया जो समझाया शायद वही है जो आज तक टिका हुआ है उसके बाद न्यूज 24 में अभी हूँ तो न्यूज 24 में एसोसिएट एडिटर हूँ तो इसी तरह से लेकिन आई हैव ऑलवेज बीन ऑन फील्ड मैं फील्ड कोई भी बड़ी खबर होती है मैं उसको स्टूडियो से प्रेजेंट करने की बजाय आई ऑलवेज प्रिफर दैट आई एम ऑन फील्ड रिपोर्टिंग इट राइट देयर इंस्टेड ऑफ यू नो गैदरिंग द इंफॉर्मेशन थ्रू द रिपोर्टर एंड देन यू नो स्पीकिंग अबाउट इट सो आई वुड रादर यू नो बी कॉल्ड अ रिपोर्टर फर्स्ट So I think we can sort of make this show now conversational. I have a few questions to you. आप young students को क्या suggest करेंगे? Actually उनको क्या एक training करना बहुत जरूरी है mass communication या journalism का? Or they can simply sort of have a small internship, you know, without having a course, किसी भी news channel में जा सकते हैं? या news channel prefer करते हैं कि जो students mass communication journalism background से आते हैं कि उनको ज़्यादा chance मिलता है channels में आने का? देखो चैनल्स क्या प्रिफर करते हैं वो मैं आपको शायद ये ऐसे करके बता सकती हूँ कि चैनल्स ज्यादातर चैनल्स के ना अपने मीडिया इंस्टीट्यूट हैं एंड दे जनरली प्रिफर देयर ओन पीपल फॉर इंटर्नशिप तो इंटर्नशिप भी किसी चैनल में मिल पाना भी थोड़ा सा मुश्किल आज की डेट में हो गया है बिकॉज आई एम टॉकिंग अबाउट द टाइम जब ये इस तरह से नहीं था धीरे धीरे लोग मास कॉम कर रहे थे और लोगों को चाहिए था कोई कुछ लोग आए हमारे पास ऐसे लोग आए जो कि टैलेंटेड हों तो अभी का समय अलग हो गया है उस समय का समय अलग था लेकिन एक चीज जो मैं अपने एक्सपीरियंस और अपने पर्सनल समझ से कह सकती हूँ
चैनल्स क्या प्रेफर करते हैं, क्योंकि आप मास्कॉम कर लीजिए उसमें कोई इशू नहीं है, मेरा अपना पर्सनल मानना है कि अगर आपको जर्नलिज्म करना है तो जर्नलिज्म के लिए आप ग्रेजुएशन के बाद का जो 9 मंथ का कोर्स होता है वो भी कर सकते हैं। मुझे ऐसा लगता है वो जो 3 महीने का कोर्स होता है वो अगर आप कर रहे हैं उसके साथ या तो आप अपना पर्सनली पॉलिटिकल साइंस, हिस्ट्री, बड़ी जो बुक्स हैं, जो नॉन फिक्शन है, ये सब पढ़ने के अगर आदी हैं तो वो आपको हेल्प करेगा। नहीं है तो मुझे लगता है कि ग्रेजुएशन में फिर आपको पॉल साइंस या हिस्ट्री ऑनर्स टाइप का कोई सब्जेक्ट करना चाहिए। मुझे लगता है कि शायद साइंस बैकग्राउंड मेरा है, बहुत सी चीज़ों में मुझे हेल्प करता है, लेकिन आज मैं सोचती हूँ कि अगर तब मुझे पता होता कि मुझे ये करियर करना है, शायद मैं इन दो सब्जेक्ट्स में से कोई एक सब्जेक्ट अपना एज ऑनर्स लेती। ये सब्जेक्ट्स मैंने पढ़े बाद में, मुझे अलग से पढ़ने पड़े, लेकिन मैं ये सोचती कि शायद वो और बेटर मेरे लिए होता अगर मैं वो 3 साल ये सब सब्जेक्ट्स पढ़ते, बिकॉज जर्नलिज्म में आने के लिए जितना आप पढ़ते हो उतना ही आपको हेल्प करता है। अब मास्कॉम का जो कोर्स आप करोगे, कोर्स तो आपको सिर्फ इतना सिखाता है दैट हाउ थिंग्स आर सपोज टू बी डन, आपको जर्नलिज्म में क्या क्या बातों का ख्याल रखना है वो सब तो आपको सीखना जरूरी है ही, लेकिन उसके अलावा जो आपका कंटेंट है, जो आपके अंदर कॉन्फिडेंस है, आप कैमरे के सामने खड़े हुए हो, लोग बोलते हैं कि आप कॉन्फिडेंस के साथ कैसे बोल सकते हो, मुझे लगता है नॉलेज के बिना कॉन्फिडेंस आ ही नहीं सकता। अगर मुझे किसी सब्जेक्ट के बारे में कुछ पता नहीं है मान लीजिए, और मुझे भी आप खड़ा कर देंगे कैमरा के सामने, तो मैं भी फंबल करूंगी, मैं भी कॉन्फिडेंट नहीं दिखूंगी, बिकॉज आई डोंट नो अबाउट दैट सब्जेक्ट, मुझे वो कॉन्टेंट का प्रॉब्लम है। तो कंटेंट जब मेरे पास होगा तो मेरे अंदर कॉन्फिडेंस अपने आप आएगा। इसके साथ जो आपका प्रेजेंटेशन, आपकी लैंग्वेज, ये सब चीजें सिर्फ एड ऑन होती है जो आपको और हेल्प करती हैं। तो इन सब चीजों का साइड बाय साइड वर्क करना होता है। तो मुझे लगता है कि जैसे लैंग्वेज पर हमें कभी जरूरत नहीं पड़ी वर्क करने की, क्योंकि जैसा आपने बताया कि मेरा बैकग्राउंड ही ऐसा है, मैं मेरे फादर ऑलरेडी वो खुद दूरदर्शन में न्यूज रीडर थे, जनसत्ता में वो जो है सीनियर जर्नलिस्ट थे, तो वो बचपन से हमारी प्रोनंसिएशन, हम क्या बोल रहे हैं, क्या पढ़ रहे हैं, ये हमारा जनरल नॉलेज अच्छा है कि नहीं, कभी भी खड़े होकर टेस्ट ले लेते थे, हमको बहुत बुरा लगता था कि यार हर समय टोक देते हैं, हर समय हमको बोलने लग जाते हैं, और किसी के सामने भी पूछ लेते हैं हमें सवाल का जवाब नहीं आता होता। लेकिन आज लगता है व्हाट एवर ही यूज्ड टू आस्क अस, व्हाट एवर ही यूज्ड टू टेल अस टू रीड, जो न्यूज़पेपर वो हमें पढ़ने के लिए बोला करते थे, और वो सब पढ़ने के बाद हमको इतना हेल्प हुआ है कि शायद ये मुझे लगता है बचपन से बड़े होने तक रहता है। So Rizwan, I have seen people that, you know, they do mass communication, but they don't focus on the reading. अगर आप reading नहीं कर रहे, अगर आप अखबार नहीं पढ़ रहे, अगर आप magazines नहीं पढ़ रहे, आप अच्छी किताबें नहीं पढ़ रहे, तो आप कितना mass comm का course कर लीजिए, कोई help नहीं होने वाला। But अगर आप बहुत पढ़ रहे हैं, और मान लीजिए आपने mass comm का course नहीं भी किया है, वैसे तो कर लेना चाहिए, करने में कोई बुराई नहीं है, फिर चाहे आप correspondence से करें या कहीं से करें, लेकिन अगर आपने कर लिया है और आप पढ़ते बहुत है, you're going to excel. अब बहुत आगे जाएंगे, क्योंकि इस फील्ड में प्रॉब्लम ही यही है कि लोग मास्कॉम करके आ तो जा रहे हैं, चीजें सीख तो रहे हैं, लेकिन उनके पास कंटेंट का इशू, उनके पास समझ, नॉलेज की कमी है, तो वहां पर फिर आप एज ले जाते हैं उनसे। ट्रू दैट, आई थिंक वेरी वेल पुट अप। मास कम्युनिकेशन स्टूडेंट्स को नॉर्मली पढ़ाया जाता है कि यू शुड नो समथिंग ऑफ एवरीथिंग सो दैट यू नो यू कैन प्रेजेंट योरसेल्फ इन एवरी फील्ड। तो आपको कभी भी एडिटर बोल सकते हैं कि एक साइंस रिपोर्टिंग कीजिए, पॉलिटिकल रिपोर्टिंग कीजिए, या कोई इकोनॉमिक रिपोर्टिंग कीजिए, तो डिफरेंट रिपोर्टिंग है, आपको थोड़ा थोड़ा सब चीज के बारे में आना बहुत जरूरी है। एक क्वेश्चन और है साक्षी आपसे हमारा, जो यंग जर्नलिस्ट मैस कम्युनिकेशन स्टूडेंट्स हैं, उनको आप ऐसे 2 या 3 क्या टिप्स देंगे कि उनको अपना जो 1 साल का या 2 साल का कोर्स है उसमें उन 3 चीजों की या 2 चीजों की तैयारी करना बहुत जरूरी है, कि खाली कोर्स को थियोरेटिकली पढ़ के ना आए, अपने आप को अच्छे से प्लान करके आए, जब आप कोई चैनल ज्वाइन करने जा रहे हैं या इंटर्नशिप करने जा रहे हैं, दे शुड नॉट गो यू नो ब्लैंक टू ए चैनल। यस, एक तो पूरा थ्योरेटिकल नॉलेज पर ही सिर्फ विश्वास ना करें। आज की डेट में जो जर्नलिज्म है, जर्नलिस्ट का काम प्रैक्टिकल ज्यादा है। आप पढ़ तो लेंगे अपनी क्लासरूम में बहुत सी चीजें, लेकिन जब आप इंटर्नशिप के लिए जाएंगे आप देखेंगे बहुत चीजें बहुत अलग हैं, छोटी छोटी चीजें, मतलब आप लोग के समय में इतना वो इशू नहीं है। आपको अगर मैं अपना मेरा वाला टाइम बताऊं, मेरे से पहले वाले जो और मेरे से सीनियर हैं वो लोग का तो ये अलग ही टाइम था, जो दूरदर्शन वगैरह में कैसे टेप आती थी, कैसे मुझे बताते मेरे फादर, बहुत ही मुश्किल काम था। मैं सोचती तो मुझे लगता मैं नहीं कर पाऊंगी, लेकिन आप ये सोचिए जब हम करते थे, हम शूट करके आते थे, शूट करके आने के बाद सबसे जो है ना मुश्किल काम होता था उसके
काउंटर लॉग करना, आज की डेट में वो नहीं करना पड़ता आपको, इतनी अच्छी टेक्नोलॉजी आपको मिल गई है कि एग्जैक्टली उसी वक्त आप जो है आपका फुटेज बिल्कुल विद इन सेकेंड्स ट्रांसफर हो जाती है। हमारा होता था रियल टाइम में, जितना आपकी फुटेज है उतना ही टाइम वो लेगी ट्रांसफर होने में। अगर आप मान लीजिए 40 मिनट का शूट करके ले आए हैं तो 40 मिनट तो आप नहीं लगाएंगे उसको शूट उसको इंजेस्ट करने में या फिर उसको ट्रांसफर करने में। तो हम क्या करते थे, रास्ते में जब रास्ते में आ रहे होते थे गाड़ी के अंदर कैमरे के का हेडफोन लगा के उसको सुनते थे कौन कौन से काउंटर हैं जो कि मुझे चाहिए, सो दैट मैं अपना टाइम सेव कर सकूं, ऑफिस पहुंचते के साथ ही मुझे वहां जाकर ये काम ना करना पड़े। आई एम सेविंग माई टाइम, फिर चाहे रात हो रही है कुछ मोबाइल की लाइट ऑन करके उसको देखा करते थे। उसके अलावा रास्ते में स्क्रिप्ट लिख लेना, ये भी टाइम था कि हम लोग सेव कर ले, बिकॉज हमको ये पता होता था कि हमारी स्टोरी जो है जितनी ज्यादा लेट हो जाएगी वो उतना और लेट हो जाएगी। अगर मैं उसको फाइल करने में लेट करूंगी तो ये स्टोरी का महत्व अभी है, ये अगले दिन तक अगर ये आगे चली गई तो इसका फिर कोई फायदा नहीं होगा। इतनी मेहनत करनी पड़ती थी जो आप लोगों को नहीं करनी पड़ती। तो मैं आपको ये इसलिए बता रही हूँ कि अगर आपको इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ रही तो आप कहीं और तो मेहनत करें। तो कहीं और आपको मेहनत ये करनी पड़ेगी कि आप अगर कहीं इंटर्नशिप के लिए जाते हैं या आप अपना जो 2 साल का 1 साल का जैसे रिजवान बता रहे हैं कोर्स कर रहे हैं, तो सिर्फ पढ़ाई मत कीजिए। आने वाला समय जब आप जा रहे हैं, हो सकता है आपको चैनल में नौकरी ना मिले लेकिन डिजिटल में मिल जाए, क्योंकि फ्यूचर है डिजिटल। इस वक्त डिजिटल आपका फ्यूचर होने वाला है, कुछ समय बाद सारे नौकरियां वहां होने वाली हैं। तो अपने आप को उसी हिसाब से आप प्रिपेयर कर लीजिए। आप अभी से सोचिए कि अगर मेरे हाथ में मोबाइल है, आज के डेट में सब लोग जर्नलिस्ट हैं, सबके पास फोन है, आपको अपनी कैमरा स्किल्स खुद भी सीख सकते हैं, आप कुछ ना कुछ स्टोरी अभी आप देख लीजिए। लॉकडाउन में इतने माइग्रेंट वर्कर्स आपके घर के नीचे से निकल के जा रहे होंगे, आपको कहीं और जाने की भी जरूरत नहीं थी कि आप कहेंगे कि लॉकडाउन में मैं क्यों बाहर निकलूं, बिल्कुल बाहर घर के नीचे होंगे, उन्हीं से आप जाके बात कर सकते हैं। अभी थोड़ा सा लॉकडाउन खुला, आप कितने लोगों से जाके और बात कर सकते हैं जो कि ऑटो वाला है, जो कि कोई, जिससे कि आप समझने की कोशिश करें कि उसके साथ क्या बीती, आपकी इतनी सुंदर इतनी बढ़िया रिपोर्ट एक बनकर आ जाएगी, इसी से आप सब कुछ सीख जाएंगे कि मुझे कैसे कैसे करना है। तो ये प्रैक्टिकल नॉलेज आप अपने आप अगर करेंगे, घर से बाहर निकलेंगे और अंदर विल होगी तो आप अपने आप एक्सेल कर सकते हैं। मेरे हिसाब से सिर्फ किताब या नॉलेज में मत जाइए, किताब एक समय के बाद बिल्कुल काम नहीं आती, एक समय के बाद आपकी डिग्री भी काम नहीं आती, कोई नहीं पूछेगा आपसे, मुझसे आप पूछेंगे तो आप ये नहीं पूछेंगे कि आपने कॉलेज कहाँ से किया था, आपके कितनी परसेंटेज आई थी कॉलेज में, आपने स्कूल कहाँ से किया था, उससे आपको फर्क नहीं पड़ेगा। मैं कहाँ कहाँ काम कर चुकी हूँ वो आपके लिए मैटर करने लगेगा। तो एक टाइम के बाद आपकी डिग्री डज नॉट होल्ड दैट गुड, आप क्या है, आप क्या कर रहे हैं और आप कैसा काम करते हैं, कहाँ कहाँ काम कर चुके हैं, वो फिर ज्यादा मायने रखता है। इसलिए जस्ट स्टार्ट प्रिपेयरिंग फॉर डिजिटल, डिजिटल के बारे में उसको सीरियसली लेना शुरू कर दीजिए और अपने आप अपने फोन से जो कर सकते हैं, आजकल तो लोग यूट्यूब चैनल बना लेते हैं, आजकल लोग कितनी जगह कुछ कुछ अपने हैंडल्स बनाकर उसमें कुछ ना कुछ अपना डालते हैं, व्हाई डोंट यू डू दैट, ये तो साइड बाय साइड करने वाली चीजें हैं, जरूर कीजिए। True that. आई थिंक वेरी गुड अप, ये डिजिटल में नो डाउट बहुत ज्यादा स्कोप है और जिस तरीके से चैनल्स अभी डिजिटल चैनल्स आ रहे हैं इंटरनेट डोमेन के अंदर, सो उससे पता लगता है कि अगला आगे पूरा फ्यूचर ऑफ जर्नलिज्म इधर ही रहेगा डिजिटल डोमेन के अंदर। और व्हाट वुड यू सजेस्ट टू द यंगस्टर्स, एक न्यूज एंकरिंग एक फील्ड है और एक रिपोर्टिंग एक फील्ड है, क्या न्यूज चैनल पहले किसी को भी पहले न्यूज रिपोर्टिंग में डालते हैं या स्ट्रेट पे उनको एज ए न्यूज एंकर का जॉब भी मिल सकता है? नहीं, न्यूज रिपोर्टिंग भी बहुत मुश्किल है करना, न्यूज रिपोर्टिंग भी आपको आसानी से नहीं मिलती, क्योंकि रिपोर्टिंग इज अगेन द सेम थिंग, आपको रिपोर्टिंग के लिए वो नैक होना चाहिए, एक तो खबर को पकड़ना, खबर को पकड़ने की समझ होना, खबर क्या है इसके अंदर, एक आदमी बहुत लंबी बात बोल के चला गया है और उसमें खबर के, जैसे मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ, कल पाकिस्तान एयरलाइंस PIA का जो क्रैश हुआ उसमें एक ऑडियो आया जो कि कैप्टन और ATC के बीच की बातचीत थी, वो छोटी सी बातचीत थी पर आप ये देखिए उसके अंदर जैसी वो बातचीत सुनी उसके अंदर सबसे बड़ी खबर क्या थी, उस पायलट ने उससे बात करते हुए सीधे बोला मेडे मेडे मेडे, जब उसने 3 बार मेडे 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 बोला, मेडे हमको पता है कि क्या होता है लेकिन इसका क्या मतलब है, तुरंत उसी वक्त जैसे नेट पर मैंने जाके देखा कि मेडे का मतलब क्या होता है, तो उससे समझ में आया एक डिस्ट्रेस कॉल होती है जो कि रेडियो कम्युनिकेशन में यूज होती है या तो प्लेन पे या शिप पे, और 3 बार इसको बोलने का प्रोसीजर होता है ये, आई एम श्योर कि ज्यादातर लोगों को नहीं पता था, पर एक अंदर जो हुड़क होती है कि हर चीज जानने की इसने ऐसा क्यों बोला, इसने मेडे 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 क्यों बोला, तो उससे समझ में आ गया कि उस पायलट ने उस वक्त एकदम डिस्ट्रेस में कॉल किया था। तो उस पूरी बातचीत से सबसे पहले आपने जो चीज को पकड़ा कि खबर उसमें से क्या थी, वो मेडे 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 था,
तो ये जो चीज है ना, मैं मतलब इसीलिए मैंने एग्जांपल दिया समझाने के लिए कि ये आपको तब तक नहीं आएगा जब तक कि आपके पास एक्सपीरियंस और रिपोर्टिंग का एक्सपीरियंस, और रिपोर्टिंग का एक्सपीरियंस आपको तब होगा जब आपको ये खबर पकड़ने की समझ होगी आपके अंदर। खबर नहीं पकड़ पाएंगे तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ऊपर से जब आप रिपोर्टिंग करते हैं तो रिपोर्टिंग में उनको सारी चीजें चाहिए, आपकी भाषा पर पकड़ होनी चाहिए, आप स्मार्ट होने चाहिए, आप कहीं भी जाने को लेकर कैसे एक चीज को जुगाड़ना है, किसी खबर को निकालना है वहां से, और एक होता ना कि पर्सुएसिव पावर भी आपके अंदर हो, प्रेजेंटेशन आपके अंदर हो, हर तरह की चीज हो, आप कैमरा फेस कर सकें, आप लाइव जब करने के लिए खड़े हो तो आप घबरा ना जाए, ब्रेकिंग न्यूज से आप डर ना जाए, नेताओं से आप डर ना जाए, तो बहुत सारी चीजें जो आपके अंदर देखी जाती है। तो एकदम से तो रिपोर्टिंग नहीं मिलती है। कितने लोग मैंने देखा जो कि बेचारे डेस्क पे काम करते हैं या फिर असाइनमेंट पे काम करते हैं, उन लोगों का बहुत लंबे समय तक यही रहता है कि सर प्लीज मैम प्लीज हमको रिपोर्टिंग में डाल दीजिए। तो हम उनको फिर ट्राई करते कि किसी के साथ भेज कर देखो, कभी एक बार कुछ करवा के देखो। तो इट इज नॉट ईजी बिकमिंग अ रिपोर्टर और बिकमिंग एन एंकर इज नॉट ईजी। तो इसीलिए ये ऐसी चीज है जो कि शायद मुझे लगता है पहले ड्रीम लेकर, ड्रीम आप रखिए पर ये मत सोचिए कि आपको 9 महीने का कोर्स करते के साथ ही अचानक से सीधे अब आप एंकर बन जाएंगे। प्रॉब्लम आज की जनरेशन के साथ यही है कि उनको एंकर बनना है, उनको सिर्फ टीवी पर दिखना है, टीवी पर दिखना है, यहाँ पे जो भी अगर डिजिटल हम बात करें तो उनको इंटरनेट पर दिखना है। वो दिखने वाली चीज जो है वो मुश्किल से आती है और वो बहुत जिम्मेदारी का काम है। तो इसीलिए ये मत सोचिए कि हम लोग कभी भी एंकर बन सकते हैं, नाउ आई वांट टू बिकम एन एंकर, और एंकर नहीं बनेंगे तो उसके लिए इधर उधर जॉब, दूसरी जॉब ढूंढ लेंगे, जहां अच्छा काम मिल रहा है वो छोड़ना चाहेंगे। दैट इज नॉट द राइट वे। एंकर आप बन भी गए अगर किसी दिन, तो किसी दिन ऐसा एक इंसिडेंट सर पे आ जाएगा, आप होंगे स्टूडियो में, आपको उसकी समझ होगी नहीं और आप इतना बड़ा गूफ अप कर देंगे कि अपना एंकरिंग का आगे का करियर भी बर्बाद कर देंगे। इसलिए बहुत रिस्पॉन्सिबिलिटी का काम है, ऐसा बिल्कुल मत कीजिएगा। यू नो टेक अ लॉट ऑफ एक्सपीरियंस फर्स्ट एंड देन गो इनटू एंकर। I think very important insight you have given. इसी पे मैं एक क्वेश्चन और पूछना चाहूंगा आपसे। ऐसे कोई फेमस दो या तीन इंसिडेंट्स जो आपके साथ में रिपोर्टिंग करते वक्त हुए हों, इश्यूज चैलेंजेस या एंकरिंग करते वक्त, जो आप यंगस्टर्स के साथ शेयर करना चाहेंगे, एंड हाउ डिड यू ओवरकम यू नो टू दोज इश्यूज एंड चैलेंजेस? See, Rizwan, I have always been brought up in you know in an environment, even after being married, I'm in an environment under check. As in, you know, Vinod is, you know, quite senior, so मुझे गलती करने नहीं देते हैं और मैं एक बार उनसे पूछ लेती हूँ, सलाह मशवरा करती रहती हूँ। So I think I'm very blessed that ways. तो मैं हमेशा से ना, मेरे अंदर ये रहा है कि मैं कोई भी चीज जब तक कि चेक ना कर लूं, या इसमें ये गलती ना कर लूं, आई शुड नॉट लुक लाइक अ फूल समवेयर, यू नो, बिकॉज और आप फूल कब लगते हैं? वेन यू आर नॉट प्रॉपरली रिसर्च्ड, आपके पास कंप्लीट नॉलेज अगर नहीं है। तो मेरा हमेशा से मानना है, कहीं भी आप जाइए, हमेशा प्रॉपर रिसर्च के साथ जाइए। इसमें कोई जो है ना, मतलब कुछ गलत नहीं है। हमने इंडिया टीवी में काम किया, रजत जी अभी भी आपने देखा होगा, मैं पर्सनली फील करती हूँ आपकी अदालत सबसे अच्छा टॉक शो है, सबसे अच्छा इंटरव्यू बेस्ड शो है। जिस तरह का वो करते हैं इंटरव्यू, जिस तरह से वो सवाल पूछते हैं, जो उनके रिसर्च होते हैं, इट्स लाइक माइंड ब्लोइंग। वो अभी भी अपने शो से पहले इतना रिसर्च करते करवाते हैं, उसको देखते हैं, उसको पूरा प्रिपेयर करते हैं। वी नीड टू लर्न फ्रॉम यू नो सो मेनी पीपल अराउंड। करण थापर की अगर कोई ये बात करता है कि भाई जी देखो करण थापर ने क्या सवाल पूछ लिया, दैट पर्सन इज प्रिपेयर्ड फॉर एटलीस्ट 3 questions कि अगर इसने ये जवाब दिया मेरे सवाल के जवाब में तो मुझे क्या सवाल पूछना चाहिए, अगर इन्होंने मेरे सवाल के जवाब में ये जवाब दिया तो मुझे क्या पूछना चाहिए। यू नो दिस लेवल ऑफ रिसर्च इज लाइक बिल्कुल अलग लेवल की। तो मैं सिर्फ ये कह रही हूँ कि अपनी रिसर्च बहुत इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, और मैं हमेशा इसी चीज को लेके बहुत कॉशियस रही हूँ। क्योंकि आपका सवाल यह था कि कुछ ऐसे इंसिडेंट्स, तो इंसिडेंट्स यही रहे हैं मेरे साथ कि थैंकफुली कभी कोई गूफ अप तो नहीं हुआ, लेकिन हाँ लोगों के गूफ अप जब सुनते थे उससे मैं अलर्ट जरूर हो जाती थी। मैंने कभी अपने आप को ना ऐसा नहीं समझा कि नहीं भैया मैं तो कुछ नहीं कर सकती, मतलब होता ना हम लोग थोड़े समय बाद एकदम अपना को सुपरमैन सुपर वुमन समझने लगता है, वी कांट डू एनीथिंग, वी आर लाइक अबव, सब कुछ नहीं जो है ना, गलती हमारे से नहीं होगी, ऐसा कभी मैंने सोचा नहीं। तो मैं हमेशा ये सोचती थी कि किसी और के साथ ही हो गया तो हमारे साथ नहीं होना चाहिए, दिस इज लाइक अ लेसन। तो हमको अब हमेशा किसी के सामने जाते हैं तो एक्स्ट्रा प्रेपरेशन के साथ जाएं। सो मैंने हमेशा यही सोचा कि थोड़ा सा घबराहट में भी मैं रही हूँ अपने इनिशियल डेज में, तो मैं बहुत ध्यान देती थी। और इस बार जैसे हमने बोला, जैसे जब मैं बीबीसी में थी तो मुझे लगता था कि नो मुझे इस बात की वैल्यू थी कि मैं 3 layer ऑफ टेस्ट पास करके बीबीसी द बीबीसी में गई हूँ, ऐसे ही नहीं चली गई हूँ। और वो बीबीसी एक जिम्मेदारी वाला नाम है,
with you know, great power comes great responsibility. और मैं वहाँ पे producer हूँ, producer वहाँ पे 20 साल पुराने आदमी भी producer है, मैं भी producer हूँ जिसके पास से 5 साल का experience है. So I always used to be scared कि मुझसे ना एक भी चीज गलत ना हो जाए, क्योंकि अगर वो गलत हो जाएगी वो बीबीसी के साथ जुड़ेगी, बीबीसी बड़ा नाम है तो कुछ भी हो सकता है. सो यू नो व्हेन यू वर्क इन सच काइंड ऑफ एन एनवायरमेंट, आप अपने आप सीख जाते हैं कि कैसे आपको चैलेंजेस जो आपके साथ हैं वो आपको कैसे ओवरकम करने हैं. सो आई ऑलवेज यूज टू मेक श्योर वेन एवर वेर एवर आई हैव वर्क रिजवान, आई हैव ऑलवेज मेड इट यू नो माई दिस थिंग दैट मैं जिसके बारे में जानती हूँ कि ये शख्स मेरा सीनियर है और इनको समझ बहुत है, चाहे वो आज न्यूज 24 में हो, चाहे वो बीबीसी में हो, आईबीएन में हो, कहीं पर भी. मैं एक बार अगर मुझे किसी भी खबर के बारे में लगता है कि इसमें मुझे और थोड़ा सा पूछने की जरूरत है, थोड़ा और समझने की जरूरत है, इसमें क्या और क्या एंगल होना चाहिए, मैं बिल्कुल झिझकती नहीं हूँ उनसे जाके उस पर बात करने को लेके. आई ट्राई एंड अंडरस्टैंड 2-3 मोर पॉइंट्स, अलग अलग एंगल्स उनसे जाके मैं बात कर लेती हूँ, सो दैट आई नो कि जब मैं उसके बारे में सोच रही हूँ मेरा अपनी समझ और सामने वाला जो मेरे से और ज्यादा समझदार मेरे पर्सपेक्टिव में है उनसे भी सीख लूं, सो दैट मैं कहीं पे गलत ना हूं. तो उस टाइप के चैलेंजेस तो मुझे कभी रिजवान एज सच नहीं हुए, वट एवर आई हैव गॉट मैंने उसको बहुत सीरियसनेस के साथ किया है. हाँ, आप ये कह सकते हैं कि ऐसी ऐसी जगह पे जाके काम करें, जैसे मैं जब इंडिया टीवी में थी तो मैं जम्मू में राजौरी सेक्टर है, वहां पर एक टेररिस्ट एनकाउंटर था तो वहां गई थी. वो मेरा फर्स्ट एक्सपीरियंस था वो देखना कि जहाँ बैठे हुए हैं बिल्कुल आपको बस वहां पर शूटिंग की आवाज आ रही है और आप भी डरे हुए हैं, आपको जहां पर भी आप जाते हैं आर्मी वाले आपको वहां से हटा देते हैं, हमको कहाँ ऐसी जगह पे बैठ रहे हैं, हमें शूट भी करना है लेकिन हमको जो है हमको दिखाई भी नहीं देना है. सो दैट वॉज समथिंग विच आई वॉज यू नो मैं बहुत नई थी उस वक्त फील्ड पे, आई थिंक इट मस्ट बी अबाउट लाइक 2009 की बात होगी शायद ये, तो मैं 4 साल की एक्सपीरियंस की लड़की थी और बहुत यंग ही थी, तो लेकिन वो मेरे लिए बहुत चैलेंजिंग था टू अंडरस्टैंड दैट. और जब कोई जैसे ब्लास्ट हुआ दिल्ली में, बहुत ब्लास्ट होते थे उस दौर में, आपको याद होगा सीरियल ब्लास्ट और जगह जगह से खबरें आ रही हैं, तो उस टाइम पर वहां पे रहना और उस समय पे क्या रिपोर्ट करना है, क्योंकि मीडिया में आपको आपके पास कैमरा होता है आपको समझ में नहीं आता कि आपको क्या दिखाना है. सो यू नो यू गेट टू नो दैट यू हैव टू बी सेंसिटिव यू नो एज वेल एज ऑल्सो रिपोर्ट विद योर माइंड. खून दिख रहा है तो आप खून दिखा नहीं सकते हो, आपको कैसे उसको प्रेजेंट करना है, आपके अंदर सेंसिटिविटी भी होनी है, लेकिन येट यू डोंट हैव टू गेट इन्फ्लुएंस्ड बाय एनीथिंग दैट्स हैपनिंग अराउंड यू. मतलब वो बहुत चैलेंजिंग था उस समय पे, तो बहुत ज्यादा था, जो मैं इसलिए बता रही हूँ क्योंकि वो एक्सपीरियंस में उस समय मेरे पास कमी थी, अब इतना मुश्किल नहीं होता, तब जरूर होता था. Very, very nicely said. I think, yeah, journalist has to be, you know, very, very sensitive and very receptive as well. Now few the people they are commenting, actually Tausiful Haq says hi Sakshi Didi, you are my favorite. Hi Tausi, thank you so much. We have few questions. Bhuvan Pandey says that, you know, how fair is journalism nowadays, how honest are the journalists nowadays? Actually, that's a very good question, and that is a question that I'm generally asked. And I don't mind being honest in saying that I think that my fraternity has lost its you know credibility to a lot of extent. So ab ye kehna matlab main isme nahi padhna chahti ki ji main bahut acha kaam kar rahi hu, koi dusra nahi kar raha, mujhe nahi lagta mujhe wo karna chahiye kehna chahiye, but jab fraternity ki baat hoti hai to I am also included in that. और जब फ्रिटर्निटी की बात है तो कोई और भी इंक्लूड होता है. तो हम बस ये कोशिश कर सकते हैं कि जो इज्जत पहले होती थी और पहले बहुत होती थी उन लोगों को देखकर ही हम इस फील्ड में आए, और ये नहीं होना चाहिए कि हम लोगों को देखकर आगे के जो बच्चे हैं वो हमको देखकर आए ही ना. सो यू नो दिस इज समथिंग दैट वी हैव क्रिएटेड, और ये इसका पूरा श्रेय, और श्रेय ही आप बोलेंगे क्योंकि ये इसका पूरा जो श्रेय है कि हम लोगों को डिस्करेज कर रहे हैं इस फील्ड में आने से, वो शायद हमारी ही जनरेशन को जाता है, जो मुझे लगता है कि शायद सिर्फ हम लोग रेक्टिफाई करने की कोशिश कर सकते हैं, थोड़ा थोड़ा हम उसमें एड ऑन करते हैं. बट यस यू आर राइट, ऑनेस्टी तो अपने आप में ही नहीं है बेसिकली. इट्स नॉट दैट एनीबडी इज फोर्सिंग यू, यू नो लेट मी जस्ट टेल यू, नोबडी इज फोर्सिंग यू. व्हेन आई एम स्पीकिंग हियर नोबडी इज फोर्सिंग मी टू स्पीक. मैं मुझे कोई नहीं रोक सकता क्योंकि मैं कहाँ जाती हूँ, क्या साइड लेती हूँ, क्या करती हूँ, राइट. जैसे कि कई और लोगों को कोई नहीं रोक रहा है, इट जस्ट कम्स फ्रॉम विद इन.
And if you want to stick to your ethics and moral values, and you know, if you know that what you've studied, what you've learned from so many of your seniors, and the time that you've seen them actually on that you know, zenith of their career, so aapne unse kya seekha tha? Yehi to seekha tha, that the way they question, oh my god, mujhe yaad hai, my father used to tell me, dekho aisa journalist beta hamesha aisa bano ki bade bade mantri ya bade bade neta aapke samne baithne se dare. This is what he used to tell me. तो मैं हमेशा बस एक वही एक सेंटेंस पे फॉलो करना चाहती हूँ कि अगर मैं किसी बड़े नेता को नहीं कर पाई हूँ इंटरव्यू, अगर मैं किसी प्रवक्ता को भी कर रही हूँ, किसी भी पार्टी का हो, मेरा काम है उसको मुझसे अनकंफर्टेबल बनाना, बट नॉट थ्रू पर्सनल स्लैंडरिंग, नॉट थ्रू पर्सनल स्लैंडरिंग. मुझे उसको अनकंफर्टेबल फैक्ट्स और फिगर्स पे बनाना है बस, और जो चीज हमारे सामने. सो आई डोंट नो व्हाई पीपल हैव मूव्ड ऑन, लेकिन मुझे लगता है वो जो लोग इस तरह से कर रहे हैं, अगर अगर वो ऑनेस्ट नहीं है अपने प्रोफेशन में, सी यू कैन हैव योर ओन आइडियोलॉजी वट एवर इट इज, बट अगर आप अपने प्रोफेशन के साथ ऑनेस्ट नहीं है तो मुझे लगता है कि आप अपने करियर का ही नुकसान कर रहे हैं इन द लॉन्ग टर्म. आज आप हीरो हीरोइन होंगे अपनी नजर में या बहुतों की नजर में आपके आसपास, पर ये मतलब बहुत लंबे समय तक नहीं रहने वाला, ये मैं गारंटी के साथ कह सकती. So somebody who you are seeing as a hero heroine today in journalism might not be a hero heroine 5 years down the line. Yeah, we have some more questions. Umar asked me, he has a question. He says, how different do you think reporting is right now as opposed to 15-20 years back? Has technology made life easier for you as a journalist, or does it put more pressure on you to know everything with ease to access? नहीं, ये तो बहुत इजी हो गया है, बिकॉज यू नो 15-20 साल पहले बहुत मुश्किल ये होता था कि मतलब हमको और ज्यादा पढ़ा लिखा होना पड़ता था. अभी आज के लोगों के लिए बहुत इजी हो गया, बिकॉज आप कहीं भी हैं, रास्ते में हैं, आपको कुछ फोन आया कि आपको ये स्टोरी करनी है या आपको फलाना का इंटरव्यू करना है, आपको ज्यादा रिसर्च करना इज नॉट डिफिकल्ट. अब भी आपके पास इंटरनेट है, स्मार्टफोन्स है, इंटरनेट इतना स्ट्रांग है, अभी आपने गूगल किया, सारी डिटेल्स आपके सामने आ गई, 4-5 आर्टिकल आपने रास्ते में पढ़ लिए. वरना पहले ये होता था कि अचानक से बोल दिया तो ये माना जाता था कि क्योंकि आप तो जर्नलिस्ट हो तो आपको पता होना चाहिए इसका बैकग्राउंड, तो हाउ डू यू सर्च फॉर दैट. तो ये बड़ी दिक्कत हो गई है एज एन एंकर ऑल्सो. अभी क्या है कि हम लोग स्टूडियो में होते हैं, कोई चीज अगर अचानक से कहीं पर होगी तो एकदम ठक से उसी वक्त आपने इंटरनेट का यूज किया, जल्दी से आपने कई सारी चीजें और खोल ली, उसके हिसाब से जो आपको बहुत सी डिटेल्स चाहिए वो आपको मिल गई. पहले नहीं होता था ऐसा. तो क्या है, इसकी वजह से एक नुकसान ये हुआ है कि टू मच ऑफ डिपेंडेंस ऑन इंटरनेट की वजह से मुझे लगता है कि जर्नलिस्ट जो आज बन रहे हैं उन्होंने पढ़ना लिखना छोड़ दिया, बिकॉज दे आर सो डिपेंडेंट कि उनको लगता है हमें तो सब कुछ मिल ही जाएगा, हाथ में फोन है, सब कुछ हम ढूंढ लेंगे. पहले क्या होता था, हम इसीलिए, मैंने आपको बताया ना, जो थोड़ी सी घबराहट और डर रहता था वो इसीलिए कि कहीं भी मेरी लैक ऑफ नॉलेज किसी चीज में हुई या तो मैं एक्सपोज हो जाऊंगी या मैं जो है उन लोगों के सामने मूर्ख टाइप की दिख जाऊंगी. तो इस चीज का जो डर होता था ना कि यू डोंट हैव टू लुक लाइक अ फूल, यू हैव टू लुक लाइक अ जर्नलिस्ट, ये जो एक प्रेशर हम अपने आप कैरी अपने साथ करते थे उसका बहुत फायदा होता था. उससे क्या होता था कि हम रोज सुबह 5-5, 6-6 घंटे अखबार बैठ के पूरा चाट जाते थे, ये भी पढ़ लो, वो भी पढ़ लो, हर चीज जो मिल जाए वो पढ़ लो, इतने एडिटोरियल्स पढ़ लो. आज की डेट में क्या, अच्छा वहां पे कुछ छपा है, ठीक है नेट पे देख लिया आपने, उस वक्त पढ़ लिया. सो नाउ पीपल आर रीडिंग उतना ही जितना उनको स्टोरी के हिसाब से जरूरत पड़ रही है. पहले हम सब कुछ पढ़ लेते थे. सो ये फर्क आया है, जो कि ये इजी भी हुआ है लेकिन आई थिंक नुकसान भी हो गया एज अ जर्नलिस्ट. नुकसान भी हुआ है, राइट. उमर आजमी का एक और सवाल है. He says, what experience from BBC in their working environment and culture would you want to have in Indian newsroom? I think very interesting question he has. Very interesting question, और बहुत है. वहाँ से मैंने जैसे आपको बताया ना बहुत सीखा है. And I really admire all my BBC colleagues. Thank you so much for being with me. And I'm still in touch with all of them and they are so nice. वहाँ पर एक culture मैं आपको बताती हूँ कि जब मैंने वहाँ पर join किया था, मैं मतलब 5 साल के करियर वाली लड़की. वहां पर क्या होता है कि आप एग्जाम देकर पास होते हो, ऐसे किसी को नहीं रखते हैं. सो बहुत अच्छा खासा पेपर, पहले रिटन पेपर हुआ हमारा. जब मैं रिटन पेपर मतलब देने गई थी, मैंने देखा इतने सारे लोग, कम से कम 200 लोग होंगे. रिटन पेपर दिया, फिर जब वो रिटन पेपर आपका क्लियर होता है फिर इंटरव्यू होता है. इंटरव्यू में मेरे सामने अमित बरुआ थे, सलमा जैदी जी थी, नाउ शी इज नो मोर विद अस, एंड प्लस रेहान फजल, ये 3 लोग थे मेरा इंटरव्यू करने के लिए. उनके सामने इंटरव्यू में टिक जाना अपने आप में बहुत बड़ी बात है. बहुत पढ़ के गई थी मैं, बहुत ज्यादा. 1-2 दिन से मैं सिर्फ फ्रंटलाइन मैगजीन और बीबीसी की साइट ही पढ़ रही थी. उसके बाद फिर जब वो मेरा क्लियर हुआ, फिर वॉइस टेस्ट होता है, एवरीथिंग है. वो तो एंकर थी तो इतना इशू नहीं था, सब हो गया.
उसके बाद मुझे क्या पता चला ना कि बीबीसी अपनी ट्रेनिंग आपको खुद देता है. मतलब आप चाहे आप कितने एक्सपीरियंस के आदमी हैं, आपको वो एक इंटर्न की तरह बिहेव करेंगे और आपको वो बोलेंगे हाथ में कैमरा पकड़ो, नीचे चाय वाला बैठा है उसको जाके पूरा शूट करके और एक फिल्म बना कर आओ, उससे बात करो. दे विल चेक व्हाट काइंड ऑफ अ फ्रेम यू मेड, आपने कैसा सवाल पूछा, और फिर वो आपको सिखाएंगे कि आपकी इसमें गलती क्या थी. फिर वो आपको ये भी बताएंगे कि जैसे वो लोग बोलते हैं कि आपके सवाल न्यूज चैनल वालों का सवाल करने का ढंग गलत होता है, हम ऐसे चीजों में नहीं पड़ते. जैसे जैसे हम लोगों की आदत न्यूज चैनल वालों की ये हो चुकी है, जैसे हम किसी से बात करते हैं फोन ओ कर रहे हैं या फिर लाइव पे बात है, तो हम उनसे सीधे बोलते हैं क्या आपको नहीं लगता कि ये चीज उन्होंने गलत की. तो जब हम ऐसा बोलते हैं कि क्या आपको नहीं लगता, इसका मतलब वी आर पुटिंग वर्ड्स इन हिज माउथ एंड वी आर ट्राइंग टू शो हिम वन डायरेक्शन कि आपको गलत लगना चाहिए. बीबीसी कहता है कि हमको ये नहीं करना है, हम ऐसा नहीं कर सकते. आप उससे सीधे सवाल पूछिए, उसका जो मानना हो आप उसका ओपिनियन मत जज कीजिए या फिर बनाइए. तो ये एक चीज देखिए मुझे अभी भी याद है, ये 2010 की बात है, लेकिन मुझे बीबीसी का पढ़ाया हुआ अगर याद है तो आप सोचिए कि उनकी ट्रेनिंग कितनी स्ट्रांग होती है. उसके बाद वो एक सिंगल सोर्स से कोई चीज नहीं देखनी. अगर मान लीजिए टाइम्स ऑफ इंडिया में कोई खबर छपी है, उसके आधार पर मैं बीबीसी पर कोई खबर चला नहीं सकती या छाप नहीं सकती, हमेशा दो सोर्स होने चाहिए. तो अगर टाइम्स ऑफ इंडिया ने भी छापा है और कोई एजेंसी मान लीजिए ANI PTI या जहां पर भी वो खबर दो जगह अगर छपे तब उसकी वेरासिटी हो सकती है. दुर्घटना से देर भली, ये उनका है. और एक बहुत इंटरेस्टिंग ये था कि व्हेन आई जॉइंड दे सेड हमारे यहाँ कोई सर मैम कल्चर नहीं है, मतलब यू आर सपोज टू कॉल एवरीवन बाय द नेम्स. एंड आई एम लाइक नो आई कांट डू दैट, यू ऑल आर सो नॉट ओनली यू नो इनएक्सपीरियंस बट इवन एज में मुझसे बड़े हो. अब सलमा जैदी जी मतलब उनकी बेटियां शायद मेरी उम्र की रही होंगी, मैं उनको कैसे सलमा बुला दूं या मैं कैसे रेहान, मतलब आई जस्ट कांट डू दैट. मैंने कहा ये मेरे से नहीं होगा. ये तो नो, हमारा कल्चर ही यही है, देयर इज नो सर मैम कल्चर हियर. यू आर अ प्रोड्यूसर, इवन दे आर अ प्रोड्यूसर, हम सबकी डेजिग्नेशन सेम है, कोई यहाँ सीनियर जूनियर नहीं है. तो आपको किसी को, मैंने कहा नहीं तो ठीक है मैं आपको जी तो लगाऊंगी नाम के आगे, अगर मैं सर मैम नहीं बोलूंगी तो मैं आज रेहान जी सलमा जी, मैं हमेशा जी तो मैंने लगाया ही है नाम के आगे, आई कांट डू दैट. तो ये एक कल्चर है उनका, बहुत ही इंटरेस्टिंग. I think Umar asked me, your question is well answered. Now we have a question from Adnan Jameel. He says, does Indian media doing their job responsibly? I think this is almost the same question jo bhi is question se pehle humne answer kiya tha, almost waisa hi hai. Yeah, a lot of them are doing it. Jisme mujhe lagta hai ki न्यूज चैनल्स से ज्यादा मुझे लगता है कि रिस्पॉन्सिबली काम आजकल जो है ना डिजिटल प्लेटफॉर्म कर रहे हैं. आप जैसे देखेंगे बहुत सी स्टोरीज मुझे लगता है जो कि न्यूज चैनल्स को करनी चाहिए वो नहीं करते, फॉर वट एवर, शायद दूसरी जगह पे क्या चल रहा है उस हिसाब से चल जाता है. वैसे इफ यू वॉच News24 यू विल गेट टू नो दैट एवरीथिंग इज कवर्ड ऑन माय चैनल एटलीस्ट. मतलब मैं इस चीज को लेके आपके सामने दम भर सकती हूँ. आप हमारी डिबेट देखेंगे, सबसे बड़ा सवाल कहीं और नहीं होगा. लेकिन फिर मुझे लोगों से भी शिकायत रहती है रिजवान कि लोग बोलते हैं आप बेरोजगारी पे नहीं करते, लोग बोलते हैं आप महंगाई नहीं दिखा रहे, आप गरीब नहीं दिखा. जब हम दिखाते हैं तो आप दूसरी जगह जाके हिंदू मुसलमान देखने लग जाते हैं, उनकी रेटिंग आप बढ़ाते हैं ना फिर देख के. तो फिर आप जो आप देखेंगे वही तो आदमी दिखा रहा है, लेकिन फिर भी हम उसमें नहीं पढ़ते, हम दिखाते हैं जो मुद्दा है हम वो दिखाते हैं आपको. आप इतने शोज निकाल के देख लीजिए सबसे बड़ा सवाल के, मैं आपको बताती हूँ और बिल्कुल चैलेंज अभी बोल सकती हूँ. आपने नहीं देखा होगा हिंदू मुसलमान उसमें हो रहा है, जो उस दिन का मुद्दा होगा वो होगा ही होगा उसमें कवर, और बिल्कुल धड़ल्ले से सवाल करते हैं. लेकिन मैं मुझे लगता है कि जो डिजिटल प्लेटफॉर्म है ना, बहुत सी वेबसाइट्स बहुत अच्छा काम कर रही हैं, जो स्टोरी शायद मेनस्ट्रीम मीडिया में होनी चाहिए थी, आजकल लोग उधर की तरफ इसलिए शिफ्ट हो गए बिकॉज दे आर नॉट गेटिंग टू सी दैट इन मेनस्ट्रीम मीडिया. और लेकिन मेनस्ट्रीम मीडिया में भी मैं ऐसा नहीं, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहती किसी चैनल का कि कौन अच्छा कर भी रहा है, वो भी मैं नहीं लूंगी. लेकिन आई एम श्योर दैट देयर आर मेनी पीपल हु आर डूइंग रियली गुड स्टोरीज इफ यू गो. बट हाँ, मेजॉरिटी इज फोकसिंग ऑन वन स्पेसिफिक propaganda, I can say, which is not good. और वो honest तो बिल्कुल नहीं है. I think very well put up, Sakshi ji. ये आपने बिल्कुल सही बोला, mainstream media उस तरीके से story शायद नहीं उठा रहा है इस वक्त में जैसा उठाना चाहिए. और जिसको digital platform को, जिसको हम लोग अभी mainstream नहीं बोल रहे, बहुत जल्दी वही एक mainstream होने वाला है digital platform. तो ये कवायद ऑलरेडी शुरू हो चुकी है. अदनान जमील का एक और क्वेश्चन है, सप्लीमेंट्री क्वेश्चन. वो पूछते हैं कि what are the responsibilities of media in this pandemic? I think a very, very pertinent question. Responsibility of media in this pandemic is really great because hum log report to kar rahe hain,
और हमको ये भी कहा जा रहा है कि हम कोरोना वॉरियर्स हैं, पर कोरोना वॉरियर भी हैं पर इंसान भी हैं, और साथ साथ हमें वो नहीं बनना है जिसकी वजह से वो चीज फैले, बिकॉज इफ वंस इफ आई एम इन्फेक्टेड, मतलब ये चीज बहुत अलग है यू नो. और मुझे लगता है कि जैसे 26/11 के टाइम पे चैनल्स के पास एक्सपीरियंस नहीं था कि उसको कैसे कवर करना है, वैसे ही मुझे लगता है पैंडेमिक के टाइम पे भी ना न्यूज चैनल्स के पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है कि उनको कैसे कवर करना है. इसमें शुरुआत में मुझे बहुत अच्छा लगा देखकर कि सारे न्यूज चैनल शांत हो गए, जितना उनके हिंदू मुस्लिम चलता था उनके ऊपर, जो बिल्कुल पैथेटिक होता था, यू जस्ट कुड नॉट टॉलरेट इट. आई पर्सनली आई टेल यू व्हेन आई कम होम नाउ रिजवान, आई डोंट वांट टू वॉच न्यूज चैनल्स, आई डोंट वॉच देम. मैं घर आके शांति से बैठना चाहती हूँ, मैं इससे अच्छा मैं कोई फिल्म देख लूंगी या मैं बैठ के कोई आर्टिकल पढ़ लूंगी, बट आई विल नॉट वॉच एनी चैनल. मुझे वो शोर शराबा, वो चीखम चिल्ली और सब इसी को जर्नलिज्म बताने, मतलब यू नो बता देना कि एक आदमी को अपने साथ पैनल पे बिठा के आप उसको कैसे जलील करते हैं ना, वो दिखाना हमारे लिए जर्नलिज्म है क्या है? किसी के ऊपर गाली गलौज हो रहा है या उस पर चिल्लाना इज नॉट जर्नलिज्म ना, आप उसको फैक्ट से बताइए. पर लेकिन मुझे अच्छा लगा कि कोरोना की कवरेज हो रही है. और जो मूल सवाल है, क्योंकि सबसे बड़ा सवाल उस वक्त यही था कि भैया ये लॉकडाउन क्यों नहीं हो रहा, लेकिन हर चीज में जब एक समय के बाद आपने देखा होगा, मैं उस समय फेसबुक पे भी बहुत वोकल थी, मैं ट्विटर पे भी बहुत वोकल थी, और मैं एटलीस्ट ये पर्सनली खुद नहीं कर सकती थी कि आप एक कम्युनिटी को, आप एक कम्युनिटी को सुपर स्प्रेडर टाइप का बता देते हो. That was the beginning and that is what I had not expected and that was the most irresponsible behavior of the media. किसने किया नहीं किया उसमें तो मैंने जैसे बोला कि मैं पढ़ना ही नहीं चाहूंगी. Being a part of that fraternity, even if I have not done it, I will take the responsibility on myself also. All of us have to see it कि हमने ये क्या किया. It was completely inhuman and it was completely not journalism at all. I will not call it journalism. आपने जो विक्टिम था, जो बीमार था, उसे आपने सुपर स्प्रेडर, सिर्फ उसे नहीं बता दिया, उसके बाद आपने पूरी कम्युनिटी को बता दिया. और उसके बाद जैसे आपने स्प्रेड करना शुरू किया, आपने वीडियोस की वेरासिटी नहीं चेक की, इतने वीडियोस. अब आप एक बात बताइए, एक बार तो फेक प्रोपेगेंडा बन जाता है, व्हाट्सएप पे यूं पहुंच जाता है, अब आप फैक्ट चेक करते रहिए किसी को क्या पता चल रहा है. जिस जिस आदमी तक आप फेक वीडियो पहुंचाना था वो तो आपने पहुंचा दिया, वो थोड़ी देख रहा है कि ऑल्ट न्यूज क्या छाप रहा है उसके बारे में या फिर पीटीआई क्या छाप रहा है उसके बारे में, वो नहीं देख रहा है. फिर उसके सामने ये वीडियो आ गया कि ये ऐसा किया जा रहा है तो ऐसा किया जा रहा है. अब यहाँ पर रिस्पॉन्सिबिलिटी मीडिया की थी, उसने सब नहीं दिखाया एंड दैट वॉज रियली सैड, रियली सैड. और मैं जैसे मैंने बताया कि मीडिया ने 26/11 के टाइम बोला था दैट वी आर स्टिल इन आर ग्रोइंग स्टेज एंड वी डिडंट अंडरस्टैंड. आई डोंट थिंक वी आर इन आर ग्रोइंग स्टेज नाउ, वी नो अ लॉट. और हम लोग अब अपने ग्रोइंग नहीं बल्कि अपने डेड होने वाली स्टेज तक आ रहे हैं. सो आई थिंक उसको बचा लेना जरूरी है. जैसे आपने बोला कि डिजिटल प्लेटफॉर्म अब इनके लिए चैलेंज, ये हमें समझना पड़ेगा डिजिटल प्लेटफॉर्म हमारे लिए चैलेंज हो रहा है, हम इसको बचा लें अभी की अभी, वरना सब लोग वहीं जाएंगे. आई डोंट नो व्हाई दे आर नॉट टेकिंग इट एज अ चैलेंज एंड रियली इट वाज कंप्लीटली इररिस्पॉन्सिबल आई थिंक. और रिस्पॉन्सिबिलिटी यही है जो कि इस वक्त आपने जो माइग्रेंट लेबरर्स का सबसे बड़ा इशू था, ये जो कवरेज आपने देखी, यही था रिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म, इसके अलावा और कोई नहीं था. True that, true that. In fact, आपने जो भी इतना अच्छा ये इस पूरे क्वेश्चन को एक्सप्लेन किया, मुझे एक बड़ा फेमस आर्टिकल नियोम चॉम्स्की का याद आता है, मैन्युफैक्चरिंग कॉन्सेंट, जो मीडिया स्टूडेंट्स को पढ़ाया जाता था. मैन्युफैक्चरिंग कॉन्सेंट में नियोम चॉम्स्की ने बड़े ही बेहतरीन तरीके से मीडिया के एक दूसरे रूप को उजागर किया, जिसमें वो बोलते हैं कि जो ट्रूथ नहीं है मीडिया उसको एज ए ट्रूथ पेश कर रहा है सबके सामने, और वो उसके ऊपर मैन्युफैक्चरिंग कंसेंट पूरा टॉपिक उसी के ऊपर उन्होंने नियम चॉम्स्की ने बना दिया था. तो शायद मीडिया स्टूडेंट को अभी ये मैन्युफैक्चरिंग कॉन्सेप्ट को कंसेंट को इस कॉन्टेक्स्ट में एक्सप्लोर करने का बहुत ज्यादा जरूरत है, सो दैट हम अच्छे जर्नलिस्ट फ्यूचर में देख पाए, ना सिर्फ इंडिया में बल्कि बाहर भी. शवाना एक क्वेश्चन लिखती है, हेलो साक्षी, गुड टू हियर यू, इट्स लॉन्ग जर्नी. आई एम, माय हस्बैंड इज फ्रॉम पीटीआई. आई हैव सीन लॉट्स ऑफ ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया. फील्ड ऑफ जर्नलिज्म हैज लॉट ऑफ आन बान एंड शान, स्लोली इट्स फेडिंग अवे. आपका क्या ख्याल है? या आई थिंक द सेम थिंग आई सेड ना, कि अब तो हम लोग, मुझे लगता है ग्रोइंग स्टेज में नहीं, हम अब अपनी डेथ स्टेज में जा रहे हैं. तो ये तो इसका मतलब ही यही हुआ कि हम खत्म होने की कगार पर हैं. और पर्सनली पता है, मैं रिजवान बताऊं, मुझे अगर कोई पूछता है कि हम जर्नलिस्ट बनना चाहते हैं, इवन फॉर दैट मैटर इवन माय सन सेज सो मेनी टाइम्स कि मैं जर्नलिज्म में जाऊं, तो मैं बोलते सोच लो,
देख रहे हो आप हमें, सोच लो एक बार. मतलब मैं अब थोड़ा सा खुद भी पर्सनली डिस्करेज करने लग जाती हूँ लोगों को कि मत करो, बिकॉज द काइंड ऑफ जर्नलिज्म वी आर सीइंग नाउ इज डिफिकल्ट टू वर्क अमंग दैट एनवायरमेंट फॉर अस. तो हाउ विल आई यू नो सजेस्ट समवन एल्स और रिकमेंड समवन एल्स कि आप करो इस चीज को, अनलेस एंटिल दिस होल थिंग चेंजेस. और ये चेंज कब होगा आई रियली डोंट नो. पीपल टेल मी कि आपको मतलब आई डोंट अंडरस्टैंड दैट हाउ कम क्वेश्चनिंग द गवर्नमेंट और एनी गवर्नमेंट बिकम समथिंग यू नो कि आपने उनके खिलाफ बोला. अरे क्यों नहीं बोलेंगे भाई. सी माय सिंपल थिंग इज व्हाट आई अंडरस्टैंड, और मुझे लगता है इसमें किसी बुक को भी पढ़ने की जरूरत नहीं है. सरकारों को चुना जाता है अच्छा काम करने के लिए, राइट. हम किसी भी सरकार को इसलिए तो नहीं चुनते कि आप गलत काम करो, गंदा काम करो, ठीक है. गलत काम करोगे तो मैं क्रिटिसाइज करूंगी, क्योंकि आपने आपको हमने चुना तो अच्छे काम के लिए था. अच्छा काम करोगे तो तारीफ करना मेरा काम नहीं है, बिकॉज दिस इज व्हाट आई चोज यू फॉर. और अच्छा काम की तो आप तारीफ अपने आप ही पैसे देके ऐड देके कर देते हो. कभी आपने किसी सरकार को देखा कि वो पैसे देके ऐड देकर ये बता रही हो कि हमने ये काम बहुत गलत किया था? तो जब वो ऑलरेडी अच्छा काम अपना बता रही है, मैं भी ऊपर से उसका अच्छा काम ही बताती रहूं, तो उसका खराब गलत और जो भी उसने गलत किया सही नहीं किया वो काम कौन बताएगा? विल एनीवन यू नो आंसर दैट? I don't understand that. Why do you have to keep, you know, questioning the people who keep questioning? नहीं, मेरा काम तो यही है जर्नलिज्म का काम. और क्या होता है, और आपको हो सकता है कि जब मैं उससे सवाल पूछूंगी तो आपको लगेगा कि मैं विपक्ष के साथ खड़ी हूँ. बिल्कुल उसी तरह से आपको मैं विपक्ष के साथ तब खड़ी भी नहीं दिखाई दी जब वो जो सत्ता में पार्टी है वो तब विपक्ष में थी. तब तो आपने नहीं बोला मुझे, क्योंकि तब सोशल मीडिया बहुत स्ट्रांग नहीं था. तब आपको मुझे गाली देने को या मुझे फॉलो करने को मौका नहीं मिलता था. आज की डेट में आप सबको लग जाता है, सबको लगता है हमारे हाथ में फोन आ गया है. कहीं पर भी बैठा हुआ आदमी को लगता है कि आज तो मैं इसको गाली दे देता हूँ. गाली देना बहुत आसान है. अरे दे दो यार, मुझे क्या फर्क पड़ रहा है. दूर बैठ के तो कोई किसी को भी गाली दे सकता है. पर मैं अपना काम थोड़ी किसी इस प्रेशर में आके कि सामने वाला आदमी जो है मुझे बोलेगा, कुछ कह देगा, यार मेरा ना इससे इमेज खराब हो जाएगी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता. आई एम नॉट हियर टू बिल्ड माई इमेज. मुझे इलेक्शन थोड़ी लड़ना है कि मैं अपनी मेरी क्या इमेज हो रही है दूसरे लोगों में उसके बारे में सोचना. मुझे अपना काम करना है ऑनेस्टी के साथ. हाँ, मैं ऑनेस्ट नहीं होंगी अगर अपने काम में, तो फिर कोई फायदा नहीं मेरी बड़ी बड़ी बातें करने. ऑनेस्टी इज मोस्ट इम्पोर्टेंट थिंग. यही हमने सोचा था. वो झोला वाले पत्रकार जो हम सुनते थे वो ऑनेस्टी का एक प्रतीक होता था बेसिकली, कहना कि हम तो झोला उठा के चल पड़े हैं पत्रकारिता करने. True that. उमर आजमी जो आपने जिक्र किया कि बीबीसी में सर लगाने का इजाजत नहीं था वहां पे, सो ही सॉर्ट ऑफ कॉम्प्लीमेंट यू. ही सेज थैंक यू फॉर आंसरिंग माय क्वेश्चंस एप्टली. I was able to relate with it so well. It was very awkward for me to not call my senior sir ma'am when I started career at NDTV. I was literally scolded by one or two senior to just call them by their names. I can understand. नहीं देखो, कुछ लोगों के अच्छा नहीं. आई टेल यू समथिंग, ये सब बीबीसी में है. अदरवाइज ज्यादातर जगह स्पेशली हिंदी मीडिया वगैरह में तो मैंने देखा है कि लोग चाहते हैं कि आप उनको सर मैम बुलाएं, कि मतलब उनको ये है कि आपने कैसे मुझे मेरे नाम से कैसे बुला दिया. तो ये भी है, ये अलग ही है दोनों कल्चर. तो इसलिए मैं बोल रहा ना, वो कल्चर एकदम ही अलग था. मैंने कहा यार ये कैसे मुझे बोल रहे हैं कि तुम मुझे नाम से बुलाओ, उनकी उम्र कितनी है, एकदम सिर पे सफेद बाल है, इतना एक्सपीरियंस है, ये मेरे इंटरव्यू पैनल में बैठे हुए थे, मैं अब इनको नाम से बुलाने लग गई होंगी. जस्ट बिकॉज आई एम अ पार्ट ऑफ बीबीसी, इट डजंट लुक गुड. तो इसीलिए. सो वी हैव वन मोर क्वेश्चन फ्रॉम साकेत शर्मा. ही सेज, क्या मीडिया को रेगुलेट करने वाली कोई अथॉरिटी नहीं हो जो उसको चेक करे? वैसे तो है. देखो उसमें फिर वही है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच को, क्योंकि मैं और फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन के उसमें आता है मीडिया, तो मैं उसको सपोर्ट ये करना चाहती हूँ कि मीडिया को, मुझे लगता है कि मीडिया को अपने ऊपर रेगुलेशन किसी और का होने की जरूरत नहीं होनी चाहिए. मीडिया अपने आप में सेल्फ रेगुलेटरी होना चाहिए, जो लंबे समय तक रहा भी है. वाई दिस चेंज, अचानक से कैसे आ गया? मीडिया तो इतने सालों पुराना मीडिया है, कभी तो ऐसा हुआ नहीं. मीडिया तो ऐसा भी है जो कि आप अखबार आज भी देख रहे हैं, इंडियन एक्सप्रेस जैसा अखबार जिसने इमरजेंसी में पूरा ब्लैंक पेज अपना फ्रंट पेज छाप दिया था, इतनी हिम्मत रखता है. तो आप बताइए ना, मैं तो उस समय की 1975 की बात कर रही हूँ, तो हम तो अभी 2020 में हैं, 21st सेंचुरी में हैं. तो हमको अब रेगुलेट करने के लिए क्यों कोई चाहिए जब हमें शुरुआत में नहीं चाहिए था? इसका मतलब हम में प्रॉब्लम है. और अपनी प्रॉब्लम अगर हम इंट्रोस्पेक्ट नहीं करना चाहते और हम दूसरे पे मर देना चाहते हैं, एक तो मीडिया के साथ ये भी प्रॉब्लम होगी कि हम गलत नहीं हो सकते, जिसमें कि मैं भी और भी बहुत सारे लोग, कि हमको लगता है कि नहीं हम तो गलत नहीं है, हम पे कैसे किसी ने कुछ बोल दिया, ऐसा नहीं हो सकता.
एंड इफ पीपल हैव स्टार्टेड क्वेश्चनिंग अस, वो उस तरह की इज्जत अब हमको नहीं दे रहे जो कि पहले होता था. अगर वो आज हमसे सवाल पूछ रहे हैं और कह रहे हैं कि भैया तुम ऐसे कैसे बोल सकते हो, तो इसका मतलब हमने कुछ गड़बड़ किया है कि वो आज हमको बिलीव करने के बजाय आज हमको क्वेश्चन करने के लिए खड़ा हो गया. तो आदमी तो करेगा क्वेश्चन जहां पर हम उसको गड़बड़ करते हुए दिखाई देंगे. इट कैन ही कैन बी राइट और ही कैन बी रॉन्ग. आई एम नॉट सेइंग दैट एवरी पर्सन हू इज क्वेश्चनिंग मी और क्वेश्चनिंग एनीवन एल्स आल्सो इज ऑलवेज राइट, बट उसका भी राइट सवाल करने का है. लेकिन अगर उसका भी क्वेश्चन सिर्फ एक बायस पर है, बिकॉज द काइंड ऑफ डिविजन दैट वी हैव क्रिएटेड इन द सोसाइटी, आज अभी क्या हो गया है कि एक जो तबका है वो एक ही तरह की खबर देखना चाहता है, सुनना चाहता है, पढ़ना चाहता है, वो दूसरा देखना ही नहीं चाहता. तो वो वही चैनल्स देखता है, वो वही अखबार पढ़ता है, वो वही वेबसाइट फॉलो करता है. और उसको ये वाली अगर बात बता दी जाए जो उसके अगेंस्ट हो जाएगी, मतलब क्योंकि वो उसकी सोच है, वो सुनना नहीं चाहता. और उधर का भी यही हो रहा है, वो इधर की बात नहीं सुनना चाहते, वो एक ही तरफ लगे हुए हैं, एक ही तरफ, एक ही अपना. अरे मेरा मानना ये है कि अगर चाहे कोई भी सरकार हो ना रिजवान, मैं मुझे लगता है, और कई लोग मुझे पूछते हैं कि आपको क्या सरकार में कुछ अच्छा नहीं दिखा, मुझे बहुत अच्छा दिखता है और मैंने लिखा भी है जगह जगह पर, समय समय पर मैंने हमेशा लिखा है. और हिस्ट्री विल ऑलवेज यू नो कॉम्प्लीमेंट ऑन दोज थिंग्स, पर हिस्ट्री जो है वो क्योंकि सच बोलती है, और हिस्ट्री गलत चीजों पर भी आगे बोलेगी. तो जिस गलत चीज पे आगे बोलेगी हिस्ट्री, तो उसमें जब मैं प्रेजेंट में थी तो मैं क्या जवाब दूंगी कि जब मैं वहां पर थी एज अ जर्नलिस्ट कॉलिंग माई सेल्फ अ जर्नलिस्ट एंड इन मेनस्ट्रीम मीडिया, व्हाट वाज आई डूइंग देन जब वो गलत हो रहा था. आई हैव टू बी आंसरेबल टू माय फ्यूचर जनरेशंस अबाउट द हिस्ट्री वेयर आई वाज प्रेजेंट. लेकिन जो अच्छी चीजें हैं वो हमने बोली, और उसके बारे में और कितना बोले भाई. स्वच्छ भारत अभियान मुझे बहुत अच्छा लगता है पर्सनली. जितने टॉयलेट्स के बारे में, शौचालय के बारे में जो काम किया है आज की सरकार, मुझे वो बहुत पर्सनली मेरा एक्सपीरियंस है कि वो बहुत अच्छा कदम है. मैं बीइंग अ फीमेल, मैं हमेशा ये महसूस करती थी, हम कहीं हाईवे पे जाते हैं, हम कहीं जाते हैं, कहीं वॉशरूम्स ही नहीं होते थे. कहीं पर यह होता था कि आप किसी रेस्टोरेंट में भी जा रहे हैं तो पहले लगता था यार इससे ना 100 रुपए का कोई आइटम खरीद लो तब जाके इसका वॉशरूम यूज करना, वरना पता नहीं किस नजर से देखेगा. आज की डेट में इतना इस इश्यू को सेंसिटाइज कर दिया गया है कि किसी की हिम्मत नहीं है अगर मैंने जाके सिर्फ उसका वॉशरूम यूज कर लिया और उसकी कोई सर्विसेज नहीं ली. ये कहां से आया? ये इसीलिए तो आया, मैंने नोएडा में देखा. आप बिलीव नहीं, हर 100 मीटर के गैप पे मुझे टॉयलेट्स दिखते हैं यहाँ पे, हर 100 मीटर के गैप पे. योगी आदित्यनाथ ने बनाया, मैंने इसकी तारीफ की, लिखा. अब मैं इसके बारे में कितना गाना गाऊंगी, लिख दिया ना, लिख दिया. पर अगर कोई चीज गलत है कहीं पर, किसी को आप टारगेट कर रहे हैं. अब अगर अभी मैंने देखा माइग्रेंट लेबरर्स के टाइम पे जितनी भी सरकारों ने, आप ये चीज देखिए नोटिस करेंगे, और इसके लिए मैं बिल्कुल तारीफ करती हूं, जब ये इश्यू आया और लोग भूखे मर रहे थे, ये आप इस पे आलोचना मैं करती हूं और की है मैंने, कि जहां तक खाना नहीं पहुंचा, जब यहां पे खाना पहुंचा मैंने बताया कि वहां पर खाना पहुंचा और शुक्रिया. लेकिन आप देखिए कहीं पर हिंदू मुस्लिम एंगल नहीं आया ना रिजवान, किसी सरकार ने क्या ये किया कि आपका नाम पूछ के आपको आपको खाना देंगे, नहीं किया ना. ये कितनी काबिले तारीफ बात है. तो जिस सरकार के लिए हम लोग ये सोच कर बैठते हैं कि यार ये जरूर हिंदू मुस्लिम ये लोग करते हैं, मुझे लगता है हिंदू मुस्लिम वो अपने आप से नहीं करते. ये इतना एजेंडा आसपास का क्रिएट कर दिया गया जिसमें मीडिया भी बहुत बड़ा भागीदार है, जिसमें वो पर्सनली कितनी चीजों पे बहुत अच्छा काम कर रहे हैं और ये लोग ऐसा करके उनका नुकसान करते हैं. जहां पर भी खाना गया उन्होंने गरम गरम खाना पहुंचाया. एक रिपोर्ट एक हमने देखी थी यहाँ पे मेरे बगल की उसकी झुग्गियों की थी, वहां पर उन लोगों ने गरम गरम खाना पहुंचाया, उनके चेहरे पे मुस्कुराहट देखने लायक थी रिजवान. तो हमें तो नहीं पता उन लोगों का नाम क्या था, ना ही उन लोगों ने पूछा भैया तुम क्या कौन से धर्म के हो. सो मेनी गुड थिंग्स आर हैपनिंग एंड वी आर मेंशनिंग अबाउट इट. पर जो भी चीज गलत होगी उसके बारे में तो बोलते रहना पड़ेगा जब तक कि वो ठीक ना हो जाए. तो यही तरीका है, यही होता है, इम्पैक्ट यही होना चाहिए, इम्पैक्ट जर्नलिज्म यही होता है. आदि आपने बहुत अच्छी बात कही कि सरकार बहुत अच्छे काम भी करती है, बड़े अच्छे पॉलिसी डिसीजन होते हैं, और उसमें कोई भी कम्युनिटी को किसी को जहन में रख के नहीं किया जाता, वो सारी पॉपुलेशन को जहन में रख के वो डिसीजन लिए जाते हैं, और जिसकी आप लोग रिपोर्टिंग भी करते हैं और जो अप्रिशिएट भी करती है पूरी सोसाइटी. और एक और बड़ी अच्छी आपने बात बोली अपने इस कन्वर्सेशन में कि मीडिया को सेल्फ रेगुलेट करने की बहुत ज्यादा जरूरत है इस वक्त में. हर चीज के लिए हम गवर्नमेंट की तरफ ना देखें जब तक हम अपने अपने वर्किंग स्पेस को उस तरीके से सेंसिटिव नहीं बनाएंगे, तो कोई भी पॉलिसी यू नो कोई भी एक्ट उसको हम लोग अच्छी तरीके से इंप्लीमेंट नहीं कर पाएंगे. तो एक सेल्फ रेगुलेशन मीडिया का बहुत जरूरी है, जो कि आई एम श्योर के बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस कर रही हैं और आगे भी करेंगी. वी हैव आई थिंक टू लास्ट क्वेश्चंस ऑफ द शो नाउ. अनिल थापा सेज I like that you don't work with pressure. Keep it up and speak for people. So it's a compliment for you. Thank you so much, Anil Papa ji.
And we have last question for the day now. Najmun Nisa Najma, she says, do you think while being a mainstream media, one can raise alternative questions? Okay, I didn't get her question. Do you think while being in a mainstream media, one can raise alternative question? जैसे आपने बोला कि खाना खिलाया जा रहा है वहां पे लेबर्स को, तो उस टाइप की स्टोरीज सामने मेनस्ट्रीम मीडिया नहीं ले रहा है जो कि लेना चाहिए. जो आसपास में बड़ी अच्छी स्टोरीज हैं जो डिजिटल मीडिया कैप्चर कर रहा है, बल्कि मेनस्ट्रीम मीडिया उस चीज को नहीं ले रहा है. तो आई थिंक हर क्वेश्चन बिलोंग्स टू दैट. मीडिया ना बहुत वाइड टर्म है. अब जैसे मैंने आपको बताया, मैं तो खुद न्यूज चैनल्स देखती नहीं हूँ. किसने क्या चलाया मुझे नहीं पता, किसने क्या नहीं चलाया मुझे वो भी नहीं पता. मुझे ये पता है हमने क्या चलाया और हमने क्या नहीं चलाया. तो हमने ज्यादातर चीजें कवर की है. और इसके अलावा सच बता रही हूँ मैं, बाकी ना मतलब शायद मैं उसमें जवाब नहीं दे पाऊंगी, क्योंकि मुझे सच में नहीं पता कि बाकी और दूसरे चैनल्स क्या कर रहे हैं, क्या बोल रहे हैं, डिबेट में क्या लिख रहे हैं. वो तो मुझे कोई एक आध लोग कभी लिंक विंक भेज देते हैं, मैं देख लेती हूँ कि अरे यार ये हो गया वो हो गया. दैट इज हाउ आई गेट टू नो. और सर्टन शोज दैट आई सी, एक वो मैं न्यूज लॉन्ड्री पे एक शो देखती थी, तो उसमें पूरा हफ्ते भर का दिख जाता है कि किस किस चैनल ने क्या गूफअप किया. तो ऐसे ही मुझे पता चलता है. आई रियली डोंट गेट टू नो एंड आई रियली डोंट वॉन्ट टू वॉच एनी न्यूज चैनल, क्योंकि मुझे लगता है थोड़ा सा टाइम वेस्ट ज्यादा है. कोई अच्छी रिपोर्ट होती है उसके बारे में जब मैं सुनती हूँ, तारीफ सुनती हूँ, तो मैं उसको अलग से देख लेती हूँ. अदरवाइज आई थिंक आई फोकस मोर ऑन रीडिंग. मुझे ना रीडिंग का ज्यादा लगता है कि दैट इज मोर ऑथेंटिक. और वो आपके पास उसमें होल्ड होता है दैट व्हाट यू आर रीडिंग और कौन सा न्यूज़पेपर आप पढ़ रहे हो. जैसे मुझे 10 साल से तो इंडियन एक्सप्रेस ही हम लोग पढ़ रहे हैं. हमारे घर में इंडियन एक्सप्रेस ही आता है इंग्लिश में, तो हम इंडियन एक्सप्रेस को ही ज्यादा फॉलो करते हैं, क्योंकि उसमें मुझे लगता है सारी चीजें बैलेंस्ड होती हैं, तो हर चीज आपको पढ़ने को मिल जाता है. सो आई थिंक कि फोकस मोर ऑन रीडिंग. कौन क्या दिखा रहा है छोड़ दीजिए. आई थिंक या वी हैव वन मोर क्वेश्चंस फ्रॉम विदा लाल, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. शी सेज, साक्षी जी, व्हाट यू वांट टू से अबाउट द ग्लैमरस साइड ऑफ द एंकर्स ऑन फ्यू चैनल्स वेयर द फीमेल एंकर्स आर सीन वेयरिंग टू मच ऑफ मेकअप. मेकअप तो मैं भी करती हूँ. लेकिन मैं एक बात बताऊँ, मेरी सोच इस बारे में ये है, वैसे तो मेकअप हमको करना पड़ता है, वो बहुत जरूरी है. जैसे कभी कभी मुझे लगता था जब मैं बहुत नई नई आई थी, मैंने कहा मेकअप की क्या जरूरत होती है इतनी. जैसे नहीं नहीं कैमरा पे ना वो स्मूथनेस नहीं आती है, आपका जो नॉर्मल जो फीचर्स है, जैसे अभी जैसे मैं मेकअप वेकअप नहीं है तो शायद बहुत शाइन आता है, क्या आता है आई डोंट नो. लेकिन मुझे ऐसा पर्सनली लगता है कि शायद हम लोगों को सब लोगों को करना पड़ेगा ये. फिर ऐसा नहीं हो सकता कि एक चैनल में बहुत मेकअप चलता है, शायद थोड़ा सा मेकअप को टोन डाउन और कट डाउन कर देना चाहिए. हाँ, एंकर स्टूडियो में मुझे इतना इश्यू नहीं है, क्योंकि वहां पर लाइट्स की वजह से मेकअप होता है. ग्राउंड रिपोर्टिंग में मुझे प्रॉब्लम है बहुत मेकअप से. आई हैव सीन पीपल ऐसी ऐसी सेंसिटिव खबरें करने गए हैं, इतना मेकअप करके वहां आपको नहीं जरूरत, कोई नहीं आपका चेहरा देख रहा है. आप वहां पर परिवार रो रहा है, उसके घर में एक मौत हुई है, हाँ वहां पर एकदम इतना हार्ड मेकअप, इतनी लाउड लिपस्टिक और पूरा एकदम अपने वैसे उस स्टाइल में पहुंच गए. ये थोड़ा सा सेंसिटिविटी की कमी है. बहुत लोगों को लगता नहीं, हमको बस सुंदर दिखना है. नो बडी केयर्स. व्हेन आई एम इन रिपोर्टिंग, व्हेन आई एम इन फील्ड, नो बडी केयर्स हाउ डू आई लुक. यू माइट केयर व्हेन आई एम इनसाइड द स्टूडियो, बट अगर मैं रिपोर्टिंग कर रही हूँ, मेरी रिपोर्ट इज वॉट शुड स्पीक लाउडर देन माई मेकअप और माई सेल्फ. सो ये है इशू. I think with this we come to the end of the show now. Thank you so much, Sakshi, for joining us today and you know sharing your journey so honestly today with the viewers. It's been so wonderful talking to you today. It was really wonderful for me too. I really enjoyed the kind of questions that I had and the way you conducted it. You let me speak. Otherwise, media guys don't let anyone speak. you have a good listening this thing. You know, you can listen to people. Thank you so much. Shared her thoughts so honestly today. I'm sure you all have benefited with the thoughts she has shared. She has shared her journey
so honestly, I'm sure, you know, that will give you a nice impetus to your, you know, career of journalism. So with this today, we have come to the end of the show now. And tomorrow, again, at 11:30 a.m., we'll join you again with the new media veterans. So till then, goodbye, good day, take care. Thank you so much.